बच्चों, अगर आपको इंग्लिश बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने इंग्लिश इंटरव्यू की तैयारी करनी है और अंग्रेजी पर पूरी पकड़ रखनी है, तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। डाउट नॉट ऐप ले आया आप सभी के लिए स्पीकिंग कोर्स, जहां पर टॉप टीचर्स आपको बेसिक से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब हर बच्चा इंग्लिश बोल सकता है और साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सभी को सर्टिफिकेट भी मिलेगा। तो अभी जाइए डाउट नॉट पर ये कोर्स खरीदिए और अपने इंग्लिश बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे इंडिया में सबसे बड़ी दाम और इतना बढ़िया क्वालिटी का कोर्स डॉट नेट पर मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल साई शर्मा जॉब्स नोटिफिकेशंस में। आज हम बात करेंगे JYT 817 कोड के रिगार्डिंग कुछ अपडेट्स की, और साथ में हम बात करेंगे टाइपिंग टेस्ट कब से शुरू होंगे आपके। जो आपके टाइपिंग टेस्ट वो आगे पोस्टपोन हो चुके थे 27 तारीख से, वो आगे कब कब तक लगेंगे, आपके टाइपिंग टेस्ट कब से शुरू होंगे। ना कोई क्लिकबेट ना ड्रामा, आपको सीधे वीडियो को लेकर चलते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे टाइपिंग टेस्ट की। टाइपिंग टेस्ट आपके कब से शुरू होने वाले हैं, उसके हम नेक्स्ट बात करेंगे आपकी फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, जब ऑफिशियली नोटिस आया था, यहाँ पे देख सकते हो, इट इज इन्फॉर्म टू ऑल द कंसर्न दैट द कॉन्स्टिट्यूट अबाउट द डायरेक्शन पास बाय ऑनरेबल हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश। नंबर आपको पता, सीरियल नंबर लिखा था। उसके बाद आप इन्होंने कहा था कि जो टाइपिंग टेस्ट हमारा कंडक्ट करवा रहे हैं, उनको हम थोड़े दिनों के लिए स्टॉप कर रहे हैं। 27/8/2021 से 5/9/2021 तक हम आपके एग्जाम वो 5 सितंबर तक पोस्टपोन्ड कर रहे हैं। तो देख सकते हैं आप, यहाँ पढ़ सकते हैं 5 सितंबर तक आपके जो एग्जाम वो आगे पोस्टपोन किए गए हैं। तो क्या आपको लगता है कि ये 5 सितंबर को फिर से खुल जाएंगे आपके? 6 सितंबर से आपके फिर से शुरू हो जाएंगे टाइपिंग टेस्ट? तो 100% शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आपको पता है दिल्ली के जो इशू आ रहे हैं, वहाँ पर दिल्ली के धरने हो रहे हैं। उस आधार पर उन्होंने कहा है कि हम आपके जो पोस्टपोन का नोटिस है वो उस आधार पर ही चलेंगे। हम 5 तारीख को आपका जो है टाइपिंग टेस्ट वो ओपन कर देंगे। तो आपको वेट करना है 5 तारीख का। 5 तारीख तक आपको सारा पता लग जाएगा कि आपके जो एग्ज़ाम है वो आगे पोस्टपोन होगा या नहीं होगा। 5 तारीख, अगर आज आप देख सो, आज कितनी तारीख है? आज तारीख 31 तारीख, आप देख लीजिए 4 दिन बाकी बचे हैं। 5 तारीख से आपसे फिर से एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे टाइपिंग टेस्ट के। तो रही बात टाइपिंग टेस्ट की, तो आपको मैंने बता दिया ये शुरू हो जाएंगे आपके 5 तारीख से, ठीक है, ये ऑफिशियली कहा गया है। उसके बाद आप कट ऑफ देख सकते हो। कट ऑफ इस बार मैंने पहले भी आपको वीडियो बना के बताया गया है, कट ऑफ आपकी इतनी रहने वाली है। और ST कैटेगरी की जो कट ऑफ है उसको छोड़कर बाकी जो कट ऑफ है वो यही रहेगी। आप देख सकते हो, जनरल कैटेगरी के लिए 700 वैकेंसीज हैं, तो 45+ आपकी जो है कट ऑफ हो जा सकती है। 45+। ना मैं किसी का दिल तोड़ना चाहता हूँ, ना मैं 100% कह रहा हूँ 45+ जाएगी। यदि आप कहते हैं कि ना भाई इससे आगे कट ऑफ जाएगी, 50+ जाएगी, 55+ जाएगी, तो ऐसी नहीं है। क्योंकि आप सभी को पता होगा इतने ज़्यादा पेपर वो क्वालिफाई नहीं कर पाए थे बच्चे, क्योंकि आपको पता टाइपिंग टेस्ट जो स्किल टेस्ट था आपका, स्क्रीनिंग टेस्ट था, वो कट ऑफ टफ हुआ था आपका। जो एग्ज़ाम था उसकी कट ऑफ भी कम गई, आपको पता 37 गई जनरल कैटेगरी के लिए। तो जनरल कैटेगरी 37 कट ऑफ गई, तो जो फाइनल कट ऑफ मैक्सिमम 45+ जाने वाली है, इससे कम नहीं रहेगी। जिसके भी 45 मार्क्स बन रहे हैं DB+ करके, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के मार्क्स जोड़ के उसका सिलेक्शन हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं जनरल EWS के लिए 261 वैकेंसीज हैं और 39 इसकी वो कट ऑफ जाने वाली है। यदि आप किसको कोई भी डाउट हो गए, यदि आपको हो गया कि मैक्सिमम 38 या 37, तो आपकी इसकी ऑफिशियल कट ऑफ गई है जो आपके स्क्रीन टेस्ट की थी, और फाइनल 39। ऐसा हो ही नहीं सकता, परंतु होगा। आपको वेट करना है, आपको लग जाएगा जो मैंने ये बताई है यही जाएगी। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जब आपका ऑफिशियली फाइनल कट ऑफ आ जाएगी तो आप मैच कर लीजिए, यही आपके कट ऑफ रहेगी। 100% ये कट ऑफ आप रहेगी। आपको वीडियो को स्टॉप करना है और आपने कट ऑफ है वो कैटेगरी वाइज चेक कर लो, ठीक है। ये कट ऑफ आपकी रहने वाली है। उसके बाद हम बात करेंगे आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग। एक डाउट था आपका, वो आप सभी का डाउट था, बहुत ही इंपॉर्टेंट डाउट आपका, कि आपके जो PGDCA DCA और प्राइवेट इंस्टीट्यूट से आपने की हो, तो इसके क्या मार्क्स लगेंगे या नहीं लगेंगे, ठीक है। BCA के मार्क्स जुड़ेंगे या नहीं जुड़ेंगे, O लेवल का मार्क्स जुड़ेंगे या नहीं जुड़ेंगे। और बाकी जो भी आपको डाउट हो, आप कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा ओपन रहता है, आप जो मर्जी वो लिख सकते हो। गाली देना चाहते हो गाली दे सकते हो, आपका जो मन करे वो आप कर सकते हो, ठीक है। इसमें आपको इंटरफेयर नहीं करता हूँ, आपकी मर्जी है, आपके फ़ोन है, ठीक है। तो बात कर लेते हैं आपकी जो PGDCA और DC की। तो कई बच्चों के डाउट, तो वो कह रहे थे 556 कोड में हमारे प्राइवेट इंस्टीट्यूट और PGDCA DC के मार्क्स नहीं मिल रहे थे, किसी भी डिप्लोमा सर्टिफिकेट के नंबर नहीं लगे थे। ये मुझे भी मालूम है, आप सभी को मालूम है।
वो इस कारण नहीं लगे थे क्योंकि उस प्रकार आपको पता है वैकेंसी रद्द हो चुकी थी। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, उसके बाद वैकेंसी को फिर से ओपन करवाया गया, टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया गया। शायद अभी तक हो रहा है, अभी होना है उसका टाइपिंग टेस्ट का भरोसा नहीं मुझे, शायद अभी तक होना है टाइपिंग टेस्ट उसका, ठीक है। तो उसके जो मार्क्स थे वो नहीं जुड़े थे। वो इसलिए नहीं जुड़े थे क्योंकि आपको पता होगा ये एक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था, इसमें थोड़ी वैकेंसी में गड़बड़ी थी, इस हिसाब से कुछ उन्होंने इस हिसाब से रखा कि आपके जो कम से कम लोग हैं वो उसमें क्वालिफाई हो जाएं, ठीक है। तो बात करते हैं आपके इस बार तो 817 कोड में आपके पीजी डीसीए डीसीए ओ लेवल इन तीनों का आपके मार्क्स मिलेंगे। 100% लिख के ले लो, ठीक है। यदि आपको बाद में लगे पता चला कि मैंने फेक न्यूज़ दी है, मैंने आपके ये मार्क्स वो आगे नहीं चल पाए, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो कि आपने मुझे गलत इन्फॉर्मेशन दी कि ये डॉक्यूमेंट तो चले नहीं है, परंतु 100% लिख के लेता हूँ ये आपके डॉक्यूमेंट चलेंगे, ये तीनों डॉक्यूमेंट आपके काम करेंगे। और बात करें ये बीसीए की, तो बीसीए के डॉक्यूमेंट को नहीं कहता, जिन्होंने अभी बैचलर ऑफ ये की है कंप्यूटर एप्लीकेशन, उनका मैं नहीं कहता क्योंकि उनको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। 50-50 चांस है, मिल भी सकते हैं नहीं मिल सकते हैं, क्योंकि ये जोया आईटी के फील्ड के रिगार्डेड नहीं है, जेओ आईटी के रिगार्डेड बिल्कुल भी नहीं है ये, ठीक है। तो देख लो इसका मिलेगा नहीं मिलेगा, मैं इसको इस बारे में कुछ नहीं बताऊंगा आपको बीसी के बारे में। बाकी ओ लेवल पीजीडीसीए डीसीए के आपको मार्क्स जुड़ेंगे। बाकी यही आपके डाउट्स थे डीबी के रिगार्डेड। ऑफिशियल नोटिस आपको बता दिया मैंने, टाइपिंग टेस्ट कब से शुरू हो जाएंगे और फाइनल कट ऑफ बता दी। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना फॉर द मोर डिटेल के लिए, और कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट होगी तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करो। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।